हलवा नहीं आया था क्या? फूले शरदा आप दिए थे ना आप? सिलाई हाँ, बनाया था ना। हाँ, देख लीजिएगा। तेरे आई हूँ फूले शरदा सिलाई हूँ तेरे चरणों में आ बैठी जो होगा देखा जाएगा तेरे चरणों में आ बैठी जो होगा देखा जाएगा लगन हरि से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा कभी दुनिया से डरते थे कि छुप छुप याद करते थे कभी दुनिया से डरते थे तो छुप छुप याद करते थे लो अब पर्दा हटा बैठे जो होगा देखा जाएगा लो अब पर्दा हटा बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन हरि से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा सांवली सूरत गले वनमाला फूलों की सांवली सूरत गले वनमाला फूलों की निगाहों में बसा बैठे जो होगा देखा जाएगा निगाहों में बसा बैठे जो होगा देखा जाएगा लगन हरि से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा जो होगा देखा जाएगा जो होगा देखा जाएगा लगन हरि से लगा बैठे जो होगा देखा जाएगा तुम्हें अपना बना बैठे जो होगा देखा जाएगा वृंदावन प्यारी लाल की जय बोल राधा रानी की जय छोटे छोटे बच्चे हैं कहीं ना कहीं एक पेट का ही सवाल है बाकी बिहारी के चैनल में और हर जगह लिख करने के लिए कार्यक्रम करने के लिए भी जाते हैं आप लोग अपना पता करते क्या नाम है आपका? कोई नहीं सकी आपका नाम? श्यामा चलो क्या क्या करते हैं हम जो चित्र करते हैं और जो लीला ठाकुर ने किए सारी लीलाएं करते हैं माखन चोरी पिकनिक खाना फूल चित्र सारा चित्र करते हैं हम लोग इसके बदले में क्या लेते हैं कुछ चार्ज आप लोग है? टीम है अंडा बिरयानी चलिए नहीं हम लोग तो दोनों भाई अंडा साथ में बिरयानी जाते हैं। वेज बिरयानी आप लोग का तो चार्ज बनाना है चार चार्ज लेते हैं जमा कराते हैं उसके बाद जाते हैं जो मालिक चाहे पेट पर चले जाते हैं लिफ्ट करने के लिए नहीं नहीं जो मालिक बुलाता है मालिक को देता है हम उसको लेके आ जाते हैं क्या देता है कुछ कॉस्ट बताइए 500 रुपये दिन देता है एक का अच्छा एक का 500 रुपये दिन हाँ इसके हिसाब से आप लोग कार्यक्रम कर जाते हैं जी रामलीला करते हैं ना जी जी कहीं लोग अपने मन से भी करते हैं हम लोग पैसे नहीं लेते कहीं कहीं जब करते हैं हम लोग अपने भाव से वृंदावन में तो हम अपने भाव से जैसे यहाँ पे हम लोग भजन गा रहे थे यहाँ अगर पे कहीं कोई बुलाते हैं तो उसका चार्ज लेते हैं नहीं वृंदावन में ही लेते हैं वृंदावन में अपना नहीं पूरा सेट लेकर के जाते हैं हाँ जी पूरा पूरा गेटअप सेट हमारा लेकर है। उसका चार्ज तय करना पड़ता